बहुत जल्दी में हूँ। सो हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। सो गाइस अभी मैं जगदलपुर में हूँ गाइस, देख सकते हो छत्तीसगढ़ में। सो गाइस यहाँ से बट यार मेरे को स्टेशन जाना है यार गाइस। अभी मैं अकेला ही हूँ, देख सकते हो रोड पे। अभी आपसे गाइस मैं थोड़ा आगे दिखाता हूँ। अरे गाइस गाइस गाइस, सो गाइस अभी थोड़ा सा दूर है। एक नंबर है गाइस, इधर जगह होगा फोटो शूट के लिए, देख सकते हो। सो गाइस अभी तुरंत मेरे को यार दंतेवाड़ा को नहीं निकलना पड़ेगा जगदलपुर से गाइस, बट यार थोड़ा तो लगेगा यार, निकलेंगे। तो हो गया लेकिन यार अभी तक इससे ऑटो आ चुका है गाइस। इधर देख सकते हो गाइस, एकदम खतरनाक डॉग है सामने। पीरू नाम है इसका, पीरू यंग। सो गाइस अभी हम लोग पहुंच चुके हैं स्टेशन में जगदलपुर में। इधर गाइस अभी तक ट्रेन नहीं आया है, ट्रेन आने वाला है। देख सकते हो इधर सामान सब रख दिए हैं गाइस। अभी बस ट्रेन आने का इंतजार। देख सकते हो गाइस कितना मस्त आ रहा है व्यू। टाइम भी गाइस अभी बहुत हो गया है, करेक्ट 5 बज गए। अभी 5:30 तक आ सकता है गाइस ट्रेन, फिर हम रात में 9 बजे तक पहुंच जाएंगे। सो गाइस सामने ट्रेन आ रहा है गाइस, हम लोग गाइस ट्रेन में मिलके उससे बैठते हैं। मैं अभी ट्रेन में पहुंच चुका हूँ गाइस, देख सकते हो ट्रेन में बैठा हूँ गाइस। आपको गाइस मैं ट्रेन का गाइस साइड का व्यू दिखा रहा हूँ, देख सकते हो गाइस। क्लैरिटी थोड़ा ठीक नहीं आ रहा है यार, देख सकते हो। मैं आपको दिखा रहा हूँ गाइस कि ट्रेन रुक गया, स्टेशन आ गया है सॉरी। आज के ब्लॉग में बस इतना ही। तो गाइस वीडियो कैसे लगा यार कमेंट में बता देना, और प्लीज यार वीडियो को लाइक कर देना, सब्सक्राइब भी कर देना। ऐसे ही गाइस नेक्स्ट ब्लॉग में आपसे मिलते हैं, तब तक के लिए।